आओ आओ, ताजी मूंगफली लो। एक सुंदर पार्क में मूंगफली वाला अपनी ठेली लगाए बैठा था। पास के पेड़ पर एक नन्ही गिलहरी सब देख रही थी। अगर मैं चुपके से एक मूंगफली ले जाऊं, किसी को पता भी नहीं चलेगा। गिलहरी के मन में शरारती विचार आया। उसने मूंगफली चुराने की योजना बना ली। बस एक ही लूंगी, जल्दी। जैसे ही मूंगफली वाला दूसरी ओर मुड़ा, गिलहरी ने फुर्ती से एक मूंगफली उठा ली। ही, कोई देख भी नहीं पाया। मूंगफली लेकर गिलहरी तुरंत अपने पेड़ पर चढ़ गई। मेरे खजाने में एक और मूंगफली। पेड़ के अंदर उसका छोटा सा घर था, जहां वह मूंगफली जमा करती रहती थी। आज 2 कल 3 बहुत सारी जमा कर लूंगी। आज 2 कल 3 बहुत सारी जमा कर लूंगी। अब तो गिलहरी रोज मूंगफली चुराने लगी। अरे, ये मेरी मूंगफली कौन ले जा रहा? ओह, पकड़ी गई। मुझे चोरी नहीं करनी चाहिए थी। गिलहरी को अपनी गलती का एहसास हुआ। माफ करना, ये आपकी मूंगफली। कोई बात नहीं, लेकिन चोरी नहीं करते। गिलहरी ने हिम्मत करके सच बोल दिया। जब चाहिए हो मांग लेना। अब मैं कभी चोरी नहीं करूंगी। उस दिन के बाद गिलहरी ने चोरी छोड़ दी और दोनों अच्छे दोस्त बन गए। उफ, ठंड शुरू हो गई। दिन छोटे और ठंडे होने लगे थे। सर्दी आने वाली थी। अरे, मेरी मूंगफली तो कम हो रही है। गिलहरी ने देखा कि उसका जमा किया खजाना तेजी से खत्म हो रहा है। अगर मूंगफली खत्म हो गई तो मैं क्या खाऊंगी? अब गिलहरी को भविष्य की चिंता सताने लगी। मुझे मूंगफली वाले दोस्त से मदद मांगनी चाहिए। गिलहरी ने तय किया कि वह अपने दोस्त के पास जाएगी। दोस्त, मेरी मूंगफली खत्म हो रही है। ओह, सर्दी में खाना जमा करना जरूरी है। गिलहरी ने सच सच अपनी परेशानी बता दी। अगर तुम मेरी मदद करो तो मैं तुम्हें मूंगफली दूंगा। सच? मैं जरूर मदद करूंगी। मूंगफली वाले ने उसे मेहनत का रास्ता दिखाया। ये बड़ी, ये छोटी। वाह, तुम तो बहुत मददगार हो। गिलहरी दिन भर मेहनत से मूंगफली छांटने लगी। ये तुम्हारी मेहनत की मूंगफली। धन्यवाद दोस्त। मेहनत के बदले उसे ढेर सारी मूंगफली मिली। अब सर्दी में मुझे भूख नहीं लगेगी। गिलहरी ने अपने घर में सर्दियों का पूरा भंडार जमा कर लिया। मेहनत हमेशा फल देती है और ईमानदारी से दोस्त मिलते हैं। अब गिलहरी समझ गई थी, मेहनत और ईमानदारी सबसे बड़ा खजाना है। ओह, कितनी बर्फ गिर रही है। सर्दी अब तेज हो चुकी थी। पूरा पार्क बर्फ से ढक गया। आज मूंगफली वाला दोस्त नहीं आया। भारी बर्फबारी के कारण मूंगफली वाला कई दिनों से नहीं आया था। अच्छा हुआ मैंने पहले ही मूंगफली जमा कर ली। गिलहरी अपने सुरक्षित घर में आराम से थी। मुझे बहुत भूख लगी है। ओह, ये तो बहुत कमजोर लग रही है। तभी गिलहरी ने एक भूखी चिड़िया को देखा। अगर मैं अपनी मूंगफली दे दूं तो मेरा भंडार कम हो जाएगा। गिलहरी के मन में दुविधा शुरू हो गई। लो दोस्त, ये खा लो। धन्यवाद, तुमने मेरी जान बचा ली। आखिर गिलहरी का दिल पिघल गया। उसने अपनी मूंगफली चिड़िया को दे दी। तुम बहुत अच्छी हो, दोस्त की मदद करनी चाहिए। गिलहरी कई दिनों तक चिड़िया को खिलाती रही। अब मैं ठीक हूँ। ये तो बहुत अच्छी बात है। धीरे धीरे बर्फ पिघलने लगी और मौसम बदल गया। अरे मेरी दोस्त, कैसी हो? मैंने अपनी मूंगफली एक भूखी चिड़िया को दे दी। मूंगफली वाला फिर पार्क में आ गया। तुमने सबसे सही काम किया। तुम मेरी सच्ची दोस्त हो। दोस्ती बांटने से बढ़ती है।
उस दिन गिलहरी ने समझा सबसे बड़ा खजाना भोजन नहीं, दया है। वाह, ठंड खत्म, बसंत आ गया। लंबी सर्दी के बाद पार्क में बसंत आ चुका था। पेड़ फिर से हरे और सुंदर हो गए। मैं अपना नया घर बना रही हूँ। तुम्हारा घर बहुत सुंदर होगा। चिड़िया ने उसी पेड़ पर अपना नया घोंसला बनाना शुरू किया। आज पार्क कितना खुश लग रहा है। हाँ, जैसे कोई उत्सव हो। बसंत के साथ पार्क में फिर से चहल पहल लौट आई। आज बसंत उत्सव है। मूंगफली वाले ने बसंत उत्सव मनाने का ऐलान किया। आज की सबसे खास मेहमान हमारी दयालु गिलहरी। गिलहरी की जय, गिलहरी की जय। मैंने सीखा है, मेहनत, ईमानदारी और दया सबसे बड़ी ताकत है। गिलहरी ने सबके सामने अपनी सीख साझा की। अगर तुम ना होती, मैं बचती नहीं। दोस्त हमेशा साथ देते हैं। दोस्ती की गर्माहट पूरे पार्क में फैल गई। नाचो, बसंत आया। पार्क में बसंत उत्सव धूमधाम से मनाया गया। अब ये पेड़ हमारा परिवार है, हमेशा साथ। अब वही पेड़ उनका साझा घर बन गया था। छोटी गिलहरी, तुमने सबको सिखाया। दोस्ती और दया सबसे बड़ा खजाना है। और इस तरह एक छोटी गिलहरी ने पूरे पार्क को दोस्ती, मेहनत और दया की सीख दे दी।